देखिए, ये मेरा मिट्ठू है और ये मेरा पेज फाड़ रहा था और इसकी यही सज़ा है कि आज इसको खाना नहीं मिलेगा, है ना मिट्ठू? आज तुमको खाना नहीं मिलेगा। तुम काहे गलती किया है? बोलो, काहे गलती किया? हमको पढ़ने नहीं देगा? बोलो, आज खाना नहीं मिलेगा ना तुमको? दिमाग में भूसा भर गया है तो? और चलो सॉरी बोलो। सॉरी दीदी, सॉरी। सॉरी बोलो दीदी को। दीदी सॉरी।